الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله بنعمته تتم الصالحات لا حول ولا قوة إلا بالله اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم آج کے اس وقت کا بہترین حق ادا کر سکیں اللہ تعالیٰ کی جتنی نعمتیں ہیں ان نعمتوں کا حق ادا کرنا یہ قسم کی اس کی قیمت دینا ہے دنیا میں ہم کوئی بھی چیز لیتے ہیں یا دیتے ہیں تو ہمیں اس کی کچھ قیمت دینی پڑتی ہے اس کے برعکس دنیا میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اتنی نعمتیں بن مانگے دی نا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا لیکن کوئی بل نہیں آتا کبھی آپ کو آکسیجن کا بل آیا پھر تو لوگ سانس لینا بھی چھوڑ دیتے ہیں دنیا میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کا بل ہے جیسے بجلی کا بل آج کل لوگوں کے ہوش گم کر دیتا ہے تو سوچئے ذرا پوٹیشیم کا بل آتا میگنیشیم کا کیلشیم کا کنگلے ہو چکے ہوتے ہیں پھر تبھی تو اللہ نے کہا نا کہ یا ایھا الناس انتم الفقراء اے لوگو تم فقیر ہو واللہ هو الغنی الحمید جبکہ اللہ تعریف کیا گیا اور بہت بلند ہے سورہ فاطر کی آیت ہے تو دل میں عاجزی بندگی فقیری لے کر آج ہم جس موضوع پہ بات کریں اور سنیں گے وہ کیا ہے قبر کی پہلی رات اور بہت سارے لوگ اس ٹاپک کو سن کے ہی نہیں آئے ہوں گے لیکن مجھے ایسی گواہیاں ملی ہیں کہ کچھ لوگ صرف اس ٹاپک کے لیے بھی آئے ہیں آئی ڈونٹ نو آپ کن میں سے ہم سنیں نہ سنیں ہم پڑھیں نہ پڑھیں لیکن ایک رات ایسی آئے گی کہ ہم قبر میں ہوں گے ذرا سوچیے یہاں بیٹھ کر ہم سب قبر میں ہوں گے اس وقت اور اپنی اپنی قبر ہوگی فرادا فرادا ایک ساتھ مرنے والا باپ بیٹا بھی الگ الگ قبر میں ہوگا کبھی زندگی میں آپ کو کوئی آپریشن کروانے کا موقع ملا ہو اللہ آپ کو بچا کے رکھے کبھی کوئی ٹیسٹ کروانا پڑا ہو ہماری وہ ایک چھوٹی سی قبر میں ڈال کر آپ کو نکالتے ہیں نا کوئی ایسا لمحہ یاد کیجئے کہ جس میں آپ کو تنہا کر دیا گیا ہو کہ بس پیارے بھی آگے نہیں جا سکتے اور بے ہوش ہونے میں سب سے بڑا خطرہ کیا ہوتا ہے کہ ہوش آئے گا کہ نہیں بس موت بھی کچھ اسی قسم کی چیز ہے جس کو ہم سفر کریں گے لیکن بات یہ ہے کہ لفظ قبر ہمارے ہوش گم کر دیتا ہے قبر کا لفظ ہماری ہمت توڑ دیتا ہے اور قبر کو قبر کیوں کہتے ہیں اس پہ تو بہت کچھ ہے لیکن آج ہم جس طرح سے بات کریں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ایک حدیث ہے کہ قبر کی پہلی رات میت پر سب سے مشکل ہوتی ہے
आप जब किसी को भी दफनाते तो वो कहते कि खड़े होकर उसके लिए दुआ करो, सलुल्लाहुल आफिया, इसके लिए आफियत का सवाल करो, क्योंकि फ़ाइन्नहु युसअलुल आन, क्योंकि इससे इस वक्त हिसाब हो रहा है। तो आज मैं पूरी बात तो नहीं करूंगी, बस एक रिकमेंडेशन दे दूंगी इंशाल्लाह ताला कि आप कब्र का बयान एक बुक है, बड़ी खूबसूरत पीडीएफ में भी है और आपको किसी भी अच्छे बुक स्टोर से मिल जाएगी। तफहीमु सुन्ना सीरीज़ की ये बुक है, हदीस पब्लिकेशन ने प्रिंट किया, हमने उसको पढ़ा और मैंने लंदन इंस्टीट्यूट से ये बुक पढ़ाई थी। यूट्यूब पर भी मौजूद है, फेसबुक पर भी है, ऐप पर भी होगी यकीनन, कभी भी मौका मिले तो उसको सुन लें। एक टॉपिक सुनने से हो सकता है आपको खौफ आए, लेकिन जिन्होंने मेरे साथ वो कोर्स किया था उन्होंने कहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह हम इस पे शुक्र अदा कर रहे हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी में सुन लिया है, उसमें हमने मोमिन के एजाजात, ये मैंने बल्कि अपने इस फ़ोन पे खोल के भी रखी हुई थी कि आपको सिर्फ उसके टॉपिक्स अगर बता दूँ तो इससे भी आपके दिल में ज़रूर उसका शौक आएगा, क्योंकि हम बहुत दफ़ा कब्र के लफ्ज़ के साथ बहुत डरते हैं। आज थोड़ी सी जनरल बात करूँगी, दोनों तरह से हम बात करेंगे, ये तो आपकी मेरी अपनी हालत है। मैं एक छोटी सी मिसाल देती हूँ कि कोई अपने घर के बाहर सिक्योरिटी मैन को देखे, पुलिस की गाड़ी देखे, तो उस गाड़ी को देखकर क्या ख्याल आता है? अगर आपको ये ख्याल आता है कि अल्हम्दुलिल्लाह आई एम सिक्योर, गवर्नमेंट ने कुछ सिक्योरिटी के लोग रखे हैं जो हमारी हिफाजत के पर मुतय्यन है, तो इट्स गुड। और अगर खुदा ना खास्ता कोई रूल तोड़ कर आए हैं, कोई ट्रैफिक सिग्नल को क्रॉस किया है, घर में कुछ छुपाया हुआ है, यानी कोई दो नंबरी, तो पुलिस की गाड़ी देखकर क्या होगा? जान निकल जाएगी। दैट इज़ कब्र, दैट इज़ बनकर नकीर। जैसी दिल की हालत होती है वैसा ही वहाँ मामला होगा। अगर कब्र के लफ्ज़ के साथ खौफ है ना, तो उम्मीद और मोहब्बत भी इसी के साथ है। मोमिन की तो सबसे खूबसूरत जगह इस दुनिया के बाद कब्र ही है। हाँ, कब्र के बाद फिर जन्नत है और रब का दीदार है। और काफिर दुनिया में जितनी मर्जी मौज मस्ती कर ले, आखिर उसकी कब्र एक गड़ा है। तो ये सारी बातें, ये मैंने अपने सामने बुक खोली है, इसके अंदर जो टॉपिक्स आप पढ़ेंगे कभी भी सुनेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि टॉपिक पूरा डिटेल से सुनना चाहिए आपको। ये नहीं पता कल क्या हो, तो हम कुछ तो तैयार हो। तो इसमें शुरू में तो कुछ मौत और मौत की चीज़ें, लेकिन फिर मरते वक्त मोमिन के एजाजात, यानी अल्लाह कितनी ऑनर देते हैं कि ईमान वाले को मौत के वक्त, फिर मौत की सख्तियाँ भी हैं, फिर मरते वक्त गैर मोमिन यानी जो कुफर पे है उसकी क्या सज़ाएं हैं, फिर कब्र की नेमतें, फिर कब्र के फरिश्ते, यानी एक बड़ी खूबसूरत सी तरतीब के साथ इस बुक में चलते हैं। लेकिन आज इंशाल्लाह मैं आपको लम्हा लम्हा करके हदीस की रोशनी में बताऊंगी जर्नी ऑफ सोल, जब रूह हमसे निकल कर कहीं दूर चली जाती है तो उसके साथ क्या होता है। और तस्वीर के दोनों ही रुख हैं, और इसमें हम सबको अपने लिए सोचना है। और आप देखिए कि तब्दीली बहुत मुश्किल होती है। शादी से ज़्यादा खूबसूरत लम्हा क्या होगा? माँ बाप भी ख्वाब देखते हैं और बच्चियाँ भी जवान होने के बाद सोचने लग जाती हैं कि अब हमारी शादी होने वाली है, लेकिन वो शादी का दिन रोना धोना, शादी के दिन ससुराल में आना, फिर मैके से जुदाई, अलविदा, रुख्सती, फिर वो जो रात अकेले इंसान गुजारता है पहली दफ़ा अपने घर से बाहर, वो जो कैफियात आती है ना, उसको जहन में ले आए। आप अपने बड़े खूबसूरत घर में भी शिफ्ट हो ना, तो वो शिफ्टिंग के डेज बड़े तकलीफ दे होते हैं। आप कहते इधर ही पड़े रहो, कौन बार बार सामान उठाए, और अगर सामान थोड़ा आसानी है तो कहते चलो उठो, इधर नहीं बैठे उधर बैठ जाएंगे। तो इट ऑल डिपेंड्स ऑन आवर दिस वर्ल्डली लाइफ। आज हम जिंदा हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमें तौफीक दी है, हम आज कुछ कर भी सकते हैं, हमारे हाथों में कलम चल रहे हैं, अभी किरामन कातबीन ने लिखना नहीं छोड़ा, सांस की डोरी चल रही है, दिल की धड़कन मौजूद है, जो चाहे कर ले, अनडू कर ले, लिखे को मिटा दें, अच्छी चीज़ को दो बार लिख लें, यह हम सब के ऊपर है। तो आइए देखते हैं कब्र की पहली रात, लाइफ आफ्टर डेथ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बादु, फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली, रब्बि यस्सिर व ला तुयस्सिर व तम्मिम बिल खैर। कब्र की पहली रात, लाइफ आफ्टर डेथ। आज का हमारा ये लेक्चर पीके ट्रिप 22-23 का एक लेक्चर है, और जो लोग हमारे साथ इस सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं वो जानते हैं
कि ऑलमोस्ट 40 अराउंड 40 लेक्चर्स इससे पीछे गुजर चुके हैं इस सीरीज़ में। अल्हम्दुलिल्लाह 2 माह से ज़ायद हो गया इस ट्रिप पर शुरू हुए, और आप सब जो सुन रहे हैं, अगर आज जिन्होंने पहले ये बात नहीं सुनी तो वो पिछले लेक्चर्स अगर सुनना चाहें तो यूट्यूब से सुन लीजिए। NURULQURAN यानी लफ्ज़ नूर को यू से लिख दें, बाकी स्पेलिंग सेम है। और आगे लफ्ज़ TV, ये चैनल है जिसके ऊपर हमारी ऑडियोज आती हैं और वीडियोस, तो उससे आप सुनना चाहें बाद में सुन लें। माई नूरुल कुरान फेसबुक का चैनल है, और ये नाम तो बाद में भी याद रखेंगे। सिर्फ आपको ये बात इसलिए बोल दी कि तसल्ली रहे कि आपने जो मिस किया है वो आप बाद में ले सकते हैं इंशाल्लाह। इस सीरीज में हमने एक मेन थीम चूज किया, और हर साल चूज करते हैं, हर साल नहीं, एक साल में 4 ट्रिप भी होंगे ना, तो हर मुल्क के ट्रिप का एक थीम होता है, क्योंकि कोई भी लेक्चर रिपीट नहीं होता इसमें, यानी 40 डिफरेंट लेक्चर है। जो एक सुनेगा तो फिर दूसरा सुनेगा, और एंड पे वो इंशाल्लाह पूरे दीन का एक खुलासा ले लेता है। तो इस ट्रिप का जो थीम है वो क्या है, कुरान का मतलूब इंसान, कुरान हमें कैसा देखना चाहता है। आप कहेंगे ये क्या होता है, तो लोग हमें कैसा देखना चाहते हैं, रिवाज, फैशन, रस्म, खानदान, दोस्त हमें कैसा देखना चाहती हैं, हस्बैंड अपनी वाइफ को कैसा देखना चाहते हैं, इट्स सो इम्पोर्टेंट फॉर अस। इसमें हम देख रहे हैं कि चले ये सब तो है ही, ज़रा अल्लाह से और कुरान से भी तो पूछें कि मैं कैसी बनूँ, मेरा अखलाक, मेरा किरदार, मेरा मामला। और इस टॉपिक को अगर इस थीम से जोड़ के देख लें तो क्या पता चलता है कि कुरान हमें ये देखना चाहता है कि हम इस जिंदगी में आने के मकसद को समझें, इस दुनिया में खोकर खूबसूरत से आखिरत के इंजाम को भूल ना जाए। सूरत मुल्क आप सभी पढ़ते होंगे रात को, उसकी पहली आयात में हम एक जुमला सुनते हैं, तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्ली शयइन कदीर अल्लज़ी खलकल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अगर इस आयत के ऊपर गौर करें ना, तो अब तफसीर तो नहीं इसकी हो रही, लेकिन एक जुमला इसमें से नोट कीजिए कि हम सब अय्युकुम अहसनु अमला के इम्तिहान में हैं। ये दुनिया एक बहुत बड़ा क्लासरूम है, दिस वर्ल्ड इज एन एग्जामिनेशन हॉल एंड वी ऑल आर गिविंग एग्जाम हेयर। ये सोच देकर अल्लाह ने इंसान को दुनिया में भेजा। और सूरत अल इंशिकाक की आयत 6 को अगर मैं अपने इस आज के लेक्चर के साथ जोड़ लूँ, तो या अय्युहल इंसान, ए इंसान, ज़रा नोट कीजिए, कुरान पाक में या अय्युहल्लज़ीना आमनू भी है और या अय्युहन नास भी है। जब लफ्ज़ या अय्युहल्लज़ीना आमनू आता है तो हम अपने कंधे थपथपाते हैं, वी फील प्राउड, देखो देखो ईमान वालों तुम्हें अल्लाह ने पुकारा है। और साहबा भी खुश होते थे, बल्कि कहते थे बी केयरफुल, बी कॉन्शियस, सुस्ती छोड़ो, ये बातें क्यों कर रहे हो, सुनो तुम्हें तुम्हारे रब ने पुकारा है। और बड़ी दूर से कॉल आती है, लेकिन ये आयत या यूहन्नास ओ मैनकाइंड, ये आयत हम सब से एक सवाल करती है कि हम सब तो इस वक्त आमनू के दावेदार हैं, मुसलमान ही है ना सब, और हम क्या सोचते हैं कि दिस कुरान, दिस बुक इज मुस्लिम्स बुक, होली बुक, मुस्लिम बुक, इस्लाम की किताब, लेकिन कुरान तो आपको नहीं पुकार रहा, वो तो या यूहन्नास ओ मैनकाइंड, लोगो। इससे क्या पता चलता है कि दिस कुरान इज नॉट ओनली फॉर मुस्लिम, दिस इज फॉर ह्यूमन। ये कुरान आपको ह्यूमैनिटी का लेसन देता है, और ये आयत हुज्जत है हम मुसलमानों पे कि तुम्हें तो मिल गया, तुमने इंसानियत को देना है। अल्लाह ने ये किताब हमें दी थी ताकि हम दूसरों को दें। कल आप में से कुछ बच्चियां थी यूनिवर्सिटी में, ये मुझे ये देख के लग रहा है आप थे ना, तो हमने कल क्या मैसेज लिया था वहां से कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरीजत लिन्नास, उम्मत दावत और उम्मत मधु। तो पहली बात, ये बात से हम जो अपने लिए पिक करते हैं कि ये कुरान रब का पैगाम इंसानियत के नाम, हम मुसलमानों ने इसको सब तक पहुंचाना है। और कैट स्टीवन नाम के एक सिंगर थे जिनको आज दुनिया यूसुफ इस्लाम के नाम से जानती है, वो यानी इसी तरह से शुरू होने वाली आयत पे रुक गए थे, या यू अन्नास, यहाँ तो या यू अल इंसान है ना, या यू अन्नास बहुत जगह, वो कहते थे ओ मैनकाइंड, दिस बुक इज कॉलिंग टू मी, मैं मैनकाइंड हूँ, मैं इंसान हूँ। फिर उन्होंने सर्च की और इस्लाम को सीखा और मुसलमान हो गए। तो अल्लाह करे कि ये आयत हम सब के भी दिलों पर पड़े। क्या फरमाया, या यू अल इंसान, यहाँ अपना नाम लिखिए दिल की तख्ती पे, और अगर आप नोट्स ले रहे हैं तो नोट्स में अपना नाम लिखिए कि अल्लाह ने आपका नाम पुकारा है,
या यतुहले फत, अल्लाह मुझे पुकार रहा, आपको भी कुछ नाम है तो ले लें। क्या मैसेज है? इन्नका कादहुन इला रब्बिका कदहन, ए इंसान तू आहिस्ता आहिस्ता अपने रब की तरफ जा रहा है, और एक दिन क्या होगा? फमुलाकी, बस तू फिर उससे मुलाकात कर लेगा। जो बच्चा दुनिया में आता है वो यही पैगाम लेकर आता है कि थोड़ी देर जाओ फिर वापस आना है। और यही मैसेज हम सब उस वक्त देते हैं जब किसी की डेथ की खबर सुनते हैं, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैही राजीऊन। हम सब अल्लाह के लिए हैं और हम सब उसी की तरफ पलटने वाले हैं। क्या पता चला कि हम सब इस दुनिया में रहने के लिए नहीं आए, हम सब यहाँ ठहरने के लिए नहीं आए। ये दुनिया राह गुजर है, मंजिल नहीं। अल्लाह के नबी ने भी यही बात अपने सहाबी को फरमाई थी कि कुन फिद दुनिया कान्नका गरीबुन औ आबिरिस सबील, इस दुनिया में ऐसे रहो जैसे तुम अजनबी हो, ट्रांजिट पैसेंजर हो, बिल्कुल स्ट्रेंजर, ताकि तुम इस दुनिया के साथ ज़्यादा दिल ना लगाओ। हम सब यहाँ से अमेरिका अगर कोई जाए हम में से, तो रास्ते में दुबई में एक स्टॉप, फिर एक लंदन में स्टॉप, फिर न्यूयॉर्क में स्टॉप, फिर वहाँ से उड़कर आप ह्यूस्टन जाएंगे। जब 3-4 स्टॉप होंगे तो क्या दिल करता है? हाथ में सामान थोड़ा हो के ज़्यादा ज़्यादा लेके चलते हैं, अच्छा लगेगा? नहीं, किसी को अच्छा नहीं लगता। ज़्यादा स्टॉप्स अच्छे लगते हैं या सीधा? ज़्यादा महंगी फ्लाइट कौन सी होती है? सीधी, डायरेक्ट फ्लाइट। तो जब आप और मैं इस दुनिया से जाएंगे तो उस वक़्त भी हमारी यही ख्वाहिश होगी कि हाथों में सामान थोड़ा हो। जब आप दुनिया को एक इम्तिहान का सोच लेते हैं ना, तो फिर आप का मूड चेंज हो जाता है। लेट्स से मैं आपको मिसाल दे दूं, आप सब यहाँ आए, यहाँ आने से पहले आपको पता था कि ये घर में गेट टुगेदर है और यहाँ हम कुछ अच्छी बात सुनेंगे, आपका यही मूड था। हो सकता है शाम को आप किसी शादी में इन्वाइटेड हो। शादी के लफ्ज के साथ जहन में क्या आता है? पार्टी प्लेक्स, फन प्लेक्स, क्या खाऊं, क्या पहनेंगे, क्या जेवर, मेकअप, जूते, आजकल शादियों का सीजन है, सभी को अंदाजा। बिलफर्ज कल सुबह आपकी बेटी का एग्जाम हो, और हो भी वो केमिस्ट्री का, और वो बेचारी सारी रात कॉफी चाय पी पी के जागी हुई है, और आप उसके पास जाते हैं और कहते हैं बेटा कल क्या पहनोगी? क्या मतलब बेटा? वो काम वाला सूट निकाल दूं? अच्छा ज्वेलरी कौन सी निकालूं बेटा आपके लिए? मेरा लिए इससे आगे आप खुद ही समझ जाएंगे। हे मॉम, आई एम नॉट गोइंग टू अ पार्टी, आई एम गोइंग टू गिव एन एग्जाम। मूड बदल गया, बस दैट इज द स्टोरी। जिन लोगों ने इस दुनिया को इम्तिहान का समझा वो बहुत संजीदा लोग हैं। संजीदा का ये नहीं होता कि बोर है, रोते ही रहते हैं, सैड है, उनकी जिंदगी में कोई खुशी नहीं। गलत, बिल्कुल नेगेटिव कॉन्सेप्ट है। जो खुशी है वो उन्हीं के पास है असल में, लेकिन वो वक्त नहीं ज़ाया करते, वो अपनी स्किल्स नहीं ज़ाया करते, वे अपना पैसा नहीं ज़ाया करते, वो वर्थलेस चीज़ों में इन्वेस्ट नहीं करते, टाइम, स्किल्स और सब चीज़ों को। बामकसद इंसान अगर जानना हो ना, तो मैं एक सेकंड में उसको जवाब दे दूँ आपको कि हाउ कैन यू डिफाइन कि आई एम अ पर्पसफुल पर्सन और नॉट, तो आप यहाँ से उठें और एकदम भाग रहे हैं वॉशरूम की तरफ। कोई रोके तो आप रुकेंगे, कोई बातें करे तो करेंगे, कोई चाय का कप ऑफर कप के पीछे हो जाओ, आई एम इन हरी। मकसद है ना आपके पास कि यू नीड टू यूज द टॉयलेट। जो चाल, जो रफ्तार टॉयलेट की तरफ जाते हुए एक इंसान की होती है ना, ये है एक बा मकसद इंसान की चाल। वो ये नहीं कहता क्या करूं, समझ नहीं आ रहा, बोर हो रही हूं, मुझे नहीं पता क्या करूं, वक्त किधर लगाऊं, पैसा किधर लगाऊं, वो ये नहीं कहता। उसके पास एक एक लम्हा जो डॉलर्स क्या क्रोन पाउंड्स और वो कतर के और कवैत के दीनार और रियाल से भी बड़ा है। वो ऐसे नहीं जिंदगी गुजारता, इस ओके कर लिया, इस ओके नहीं कर लिया ओके। हम बहुत सारी जगहों में चीज़ों को वेस्ट कर रहे हैं जिंदगी में, हमें पता भी नहीं चलता। जैसे हमारे सैक में सुराख है और उसमें से कतरा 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 चीज़ गिरती है और हमें अंदाज़ा भी नहीं होता। लेकिन हम अपनी ज़िंदगी को अगर बामकसद ज़िंदगी समझ रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह वी आर कॉन्शियस पीपल। इसके बरक्स वो कहते हैं ना कि वमा खलकना समा वल अर्दी वमा बैनहुमा लाइबीन,
हमने इस जमीन और आसमान के बीच में जो कुछ, इसको खेल तमाशे के तौर पे नहीं बनाया। दिस वर्ल्ड इज नॉट अ स्टेज प्ले कि आप आ रहे हैं और अपना करेक्टर दे के जा रहे हैं। ये एक बहुत हकीकत पसंद जिंदगी है। जिन लोगों ने ये सोच लिया उनके लिए ये दुनिया एक फन है। तो इतनी बात के बाद आइए जरा सा अब इसके खात्मे की तरफ। हकीकत है कि बच्चा दुनिया में आता है, उससे पहले कहाँ रखा जाता है? मदर वो माँ का रहम, माँ का पेट कितना होता है? डॉक्टर्स को पता है उसका डायमीटर कितना होगा? मे बी 10x10 या कुछ इसी तरह ही होगा ना, बस इतनी को जगह जिसके अंदर एक छोटा सा फीटस समा जाए। अब आप जब लफ्ज कवर सुनते हैं तो आप परेशान हो जाते हैं। और आज तो इस पे लोगों ने इतना कुछ कहा, बल्कि बड़ी फनी सी चीज़ मुझे अभी, अब मैं ऐसी तैयारी करती हूँ ना तो मैं डिफरेंट चीज़ों को देख रही होती हूँ, तो उसमें एक बड़ी फनी सी चीज़, फनी तो मैं ही कह रही हूँ, वो तो फनी नहीं कह रहे थे, वो कितने टोटके बता रहे थे कि ये टोटका कर लो तो कबर का साहब नहीं, ये कर लो तो मुनकर नकीर भाग जाएंगे, और इस एक रात, यानी मिसाल दे रही हूँ, करिएगा नहीं। उन्होंने कहा कि मैयत के साथ कफन के अंदर दो गीली स्टिक्स रख दीजिए और जब तक वो हरी रहेंगी और वो तस्बीह करती रहेंगी तो वो तस्बीह की वजह से मुनकर नकीर हिसाब नहीं ले सकेंगे। तो एक रात तो अच्छी गुजर गई, फिर दूसरी रात के लिए उन्होंने आप खुदा के लिए मेरे नाम पे न लगाइएगा, उठ के बैठे, बाद में के बाजी ने बता दिए ये बातें। फिर कहने लगे कि फिर दूसरा टोटका ये है कि कब्र को गीला करो, खूब गीला करो, उसका पानी अंदर जाए, तो जब तक वो पानी नहीं सूखेगा तो मुनकर नकीर हिसाब ही नहीं ले सकेंगे। तो दूसरी रात भी तर गई। ऐसी बातें करते हैं हम, अभी तैयारी क्यों नहीं कर लेते? ये तो वही बात है, बूटियां नकल मारनी है और बूटी दो, ये बूटी माफी है। आज हमारे कल्चर में बहुत कुछ बूटी माफी है, माजरत के साथ। जिन लोगों ने कुरान सुन्नत से सही नॉलेज नहीं लिया वो ऐसे ही शॉर्टकट्स और वो 5 साल पुराने पेपर्स लेके तैयारियां कर रहे हैं आखिरत की। हकीकत इससे बहुत मुख्तलिफ है। सूरत आले इमरान की आयत 195 अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान मौत का जायका चखने वाली है। सोचती थी क्योंकि उर्दू में लफ्ज़ जायका तो खाने पीने के लिए आता है, जायका टेस्ट, शादी हॉलों के भी नाम है, पकवान खाने, तो मैं अक्सर सोचती थी लफ्ज़ जायका क्यों आता है। शुरू से ज़रा कुरान पढ़ता है बंदा तो उसको समझ आ रही होती है ना कि उसके उर्दू में क्या उसके इंटेलेक्ट में आ रहा है, लेकिन जब बड़े होने के बाद समझा पड़ा तो फिर समझ आया कि लफ्ज़ जायका क्यों आया है। चखना है सिर्फ, जस्ट टेस्ट। अंडिया पकाते वक्त उसमें से थोड़ा सा एक चम्मच में सालन लेके चख ले, दैट इज़ टेस्ट। इंजॉय तो बंदा बाद में करता। बस मैं आपको एक इसका मानी बता देती हूँ, कुल्लू हर एक, नकरा इस जस्ट लाइक कह लें आपके कॉमन नाउन है, नफ्स भी कॉमन है, हर नफ्स, एवरी सोल, मुस्लिम, मोमिन, काफिर, फाजिर, मुनाफिक, फासिक, जानी, बदकार, हर मौत, इवन प्रॉफिट्स, इवन एंजल्स, एनिमल्स, यानी जिस जी रूह में रूह है, जी रूह कहती रूह वाले को, उसको मौत आनी है। और इसमें फरिश्ते भी हैं, इसमें वो फरिश्ता भी है जिसका काम ही जान लेना है मलकुल मौत, कि जब वो अल्लाह ताला से कहेंगे अल्लाह ताला मेरे से जो काम था मैंने कर दिया, क़यामत आ गई, हर ख़त्म होगी रूह, अल्लाह ताला कहेंगे सब चले गए चले गए, अच्छा अब अपनी भी जान लो। रिवायत में आता है कि ये सुनकर वो इतनी चीख मारेंगे कि मैं अपनी जान लूँ, क्योंकि उनको पता है मौत का कितना कठिन मरहला है, कि अगर कोई जिंदा भी होता तो उनकी चीख से वो चला जाता। लेकिन जब मौत आएगी तो जो नेक काम करेगा, अच्छे काम करेगा, उसका खाना बड़ा मज़े का टेस्टी है। कभी आपने किसी बहुत अच्छी आइसक्रीम वाली शॉप से वो एक छोटा सा स्कूप टेस्ट किया? यहाँ तो नहीं कराएंगे हम, तो वही खा के कहेंगे बस पेट भर गया, वो चखाना ओके अब बाद में आएंगे। लेकिन बाहर की दुनिया में आपको पता है ये जितनी भी अच्छी कंपनी मूवन पे एक और इस तरह की शॉप्स हैं तो वो आपको ऑफर करते हैं, टेस्ट कर लीजिए जो भी लेना है। अब वो थोड़ा सा टेस्ट किया और आगे से चीज़ ना मिले, चलो चलो नहीं लेनी बहुत महंगी है, तो घर आने तक याद आएगा है बड़ा ही अच्छा था। ये मोमिन की मौत है, मौत इज जस्ट टेस्ट, ब्यूटीफुल टेस्ट। और अगर कोई ख़राब चीज़ पकी हो तो उसका टेस्ट कर भी ले, बदबू, गंदगी, खराबी और जो भी उसमें चीज़ हो, तो वो बड़ा बुरा। तो मौत के लफ्ज़ के साथ जायका क्यों आया है? कि इट्स नॉट द एंड ऑफ द स्टोरी, इट्स जस्ट लाइक टेस्ट, मोमिन के लिए अच्छा और फाजिर के लिए बुरा।
हकीकत यह है कि अगर हमें इस बात का दिल से यकीन आ जाए तो हम कभी गुनाह के करीब भी ना जाएं। बात टेस्ट की हो रही है ना, खाना पकता है ना, हमें पता होता है हमने खाना है, ये सोच के चीज़ें डालते हैं। बहुत बड़ी खाने की हंडिया के अंदर भी हम एक चुटकी भी बदबूदार चीज़ की नहीं डालते, ख़राब चीज़ की नहीं डालते, एक्सपायर्ड चीज़ की नहीं डालते, क्योंकि पता है कि हमने खाना है तो मौत हमने चखनी है। हम अपनी ज़िंदगी में जो कुछ करेंगे उसका टेस्ट मौत के वक्त आएगा। ये हो नहीं सकता कि आपने पुलाव में दार चीनी डाली है और उसका टेस्ट ना आए, आपने ज़ीरा ज़्यादा डाल दिया और उसका टेस्ट ना, ये नहीं हो सकता। आपने डाल दिए 6 चमचे मिर्चों की और ये नहीं हो सकता कि आपको सूसू मिर्चें ना लगें। ज़िंदगी में आप और मैं जो कर रहे हैं, गुड और बैड डजंट मैटर, इसका टेस्ट आएगा। वी हैव टू टेस्ट इट। सवाल लिखिए कि क्या हमारी सारी कोशिशें, सारी तैयारियां दुनिया के लिए तो नहीं रह गई, या हमने अल्लाह ताला से मुलाकात के लिए भी कोई तैयारी कर रखी है। मौत क्या है? मोमिन के लिए एक तोहफा है और गुनाहगार के लिए अजाब की पहली झिड़की, फर्स्ट डांट। मौत मोमिन के लिए गिफ्ट है। हदीस में आता है कि दुनिया में सबसे खूबसूरत चीज मोमिन की मौत है। हदीस सुन लीजिए, इब्ने माजा की रिवायत है, 4264 नंबर है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा इसकी रावी हैं, कहती हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो अल्लाह ताला से मुलाकात को पसंद करता है तो अल्लाह ताला भी उससे मुलाकात पसंद करता है, और जो अल्लाह ताला से मुलाकात को नापसंद करता है, यानी हुएवर वॉन्ट्स टू मीट अल्लाह सुब्हान तआला, अल्लाह वॉन्ट्स टू मीट हिम, जिसको हमारे यहाँ क्या कहते हैं, दिल को दिल से रहा है, और इसके बरक्स जो अल्लाह से मिलना पसंद नहीं करता, अल्लाह भी नहीं उसको पसंद करता कि उससे मैं मिलूँ। मसलन, जहाँ चाह नहीं वहाँ राह नहीं, तुम रूठे हम छूटे, तुम्हें नहीं हमसे मिलने का शौक तो हमारा तुम्हारे बगैर क्या बिगड़ा हुआ है। तो हज़रत आयशा को इस बात से ज़रा सी हैरत हुई, कहने लगी अल्लाह के नबी, अल्लाह ताला से मिलने को बुरा जानना, यानी कि अल्लाह को मिलने से मतलब ये ना कि मौत आए, तो मरना तो कोई भी नहीं चाहता, तो फिर ये कौन है जो कहता है कि अल्लाह से मैं मिलूँ, बात समझ गया ना। तो उस पर अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया था कि नहीं, बल्कि ये मौत के वक्त का जिक्र है, जब बंदे को अल्लाह ताला की रहमत और उसकी मगफरत की खुशखबरी दी जाती है तो वह इससे मिलना पसंद करता है, तो अल्लाह ताला भी इससे पसंद करते हैं मिलना, और जब इसको अल्लाह ताला के अजाब की खबर दी जाती है तो वो अल्लाह ताला से मिलना पसंद नहीं करता, तो फिर अल्लाह भी नहीं चाहता। मतलब ये है कि अल्लाह ताला के साथ हमारा मामला हमारे आमाल की बुनियाद पे है। चले छोड़ें बड़ी बातें, किसका दिल करता मक्का जाने को, मदीना जाने को किसका दिल करता? तो कितने का है टिकट और हज कितने का है एक बंदे का, और कितने घंटे की फ्लाइट है लाहौर से ये इस्लामाबाद से जद्दा की, और पहले कितनी देर बुलाएंगे, और फिर ट्रैवल लॉन्च, और फिर वो उधर जाके जद्दा एयरपोर्ट पे अपने लिए, है ना मुश्किल है। अब जब शौक तो है मक्का जाने का, मदीना जाने का दिल करता है, लेकिन ये रास्ते की मुश्किलें हैं ना, हम इनको सफ़र कर लेते हैं। बस लोग सारी ज़िंदगी पैसे जमा करते हैं ताकि हज कर लें, फिर पता चलता है हज नहीं कर सकते, चलो फिर एक दफ़ा उमरा कर लें। अल्लाह का घर देखते हुए जो कैफियत होती है, ज़रा उसको महसूस करें। चाहे आप 10 दफ़ा भी पहले गए हैं ना, तो 11वीं दफ़ा भी आपको ऐसे लगता है कि इट्स अमेजिंग। अब आप सोचिए इस चीज़ को कि जब अल्लाह के घर को देख कर ये कैफियत होती है, तो जब अल्लाह को देखेंगे तो क्या कैफियत होगी। वुजूहुन यौमइज़िन नादिरा इला रब्बिहा नाज़िरा, कुछ चेहरे उस दिन बड़े फ्रेश होंगे, फ्रेश गुड लुकिंग, क्योंकि वो अपने रब को देख रहे होंगे। तो एफर्ट करनी पड़ेगी, मक्का जाना है इंशाल्लाह, मदीना जाना है, पैसे जोड़ने पड़ेंगे, 5-6 घंटे की फ़्लाइट लेनी पड़ेगी, 5-6 घंटे के वेटिंग पीरियड यूज़ करने पड़ेंगे, इंजेक्शन लगवाना पड़ेगा, पासपोर्ट लेना पड़ेगा, ये सब करके बिल आखिर जब वहाँ पहुँच जाएंगे कीमत वसूल हो जाएगी। यही मोमिन की ज़िंदगी है, सारी ज़िंदगी मोमिन इंतज़ार करता है कि मैं मिलूँ। और अगर आप में से किसी का कोई फैमिली मेम्बर, यानी फर्स्ट हैंड
माँ हैं तो बेटी, या बेटी हैं तो माँ, या भाई बहन, बिल्कुल क्लोज सर्कल, या बीवी है तो शौहर। बाहर की दुनिया में रहता है? आप में से किसी का कोई प्यारा रहता है? रहता है ना। और वो जो आप न्यूयॉर्क से सीधी फ्लाइट लेके अगर इस्लामाबाद या लाहौर पहुँचे, कमर टूट जाए और पाँव सूज जाए और आपको समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूं, पर क्यों बैठ के आते हैं, क्या नहीं मिलता वहाँ? पहले तो एक स्काइप थी, अब तो आप रोज़ सारा वक्त वीडियो कैमरे खोल खोल के अपनों को देखिए। फिर क्यों आते हैं हम पाकिस्तान? मैं अपने आप से कह देती हूँ, बाहर रहने वाले लोग यही कहते हैं कि पाकिस्तान क्या लेने जाते हैं। तो वो जो लोग हैं ना, वो फिर कहते हैं वहाँ की मिट्टी कट्टा खाने जाते हैं, वो नहीं वीडियो में आता। कोई कहता है वहाँ की मक्खियों वाले दही भल्ले खाने जा रहे हैं, लेकिन असल में वो अपने प्यारों को मिलने आते हैं, कोई मकसद होता है। और आज सुबह ऐसे हम बात कर रहे थे घर में, तो मैं इनको कह रही थी कि अगर पाकिस्तान में सिर्फ घूमने फिरने अपनों को मिलने आना चाहिए तो 15 दिन मोर देन एनफ। प्लानर साथ लेकर आओ, ये मामू के घर, ये पप्पो के, ये खाला के, ये भाई के, बहन के, ये उस दिन उधर से दही भल्ले खाने, उधर से ये खाना है, और 15 दिन बहुत होते हैं। लेकिन ये जिस काम में अल्लाह ने हमें डाल दिया ना, अल्लाह की रहमत है, अल्लाह इसको आखिरी दिन तक कायम रहे, इसके लिए 6 माह भी कम है। क्योंकि वो हर वक्त ये गिले शिकवे चल रहे होते हैं कि आप इधर नहीं आए तो भी उधर नहीं आए, क्योंकि हद कोई नहीं है ना, हर जगह इस काम की ज़रूरत है। लेकिन हम इतना खर्च करके, इतनी तकलीफ से गुजर कर, जब पाकिस्तान या अपने किसी भी मदर टाउन में पहुंचते हैं तो थकन दूर हो जाती है, ठंड पड़ जाती है। वो क्या कहते हैं, वो जफ़ा डालने आते हैं, वो सीने से लगने आता है बंदा प्यारों के। क्या नहीं मिलता बाहर की दुनिया में, जो है उनसे पूछिए जाके, सब मिलता है, इधर भी सब मिलता है, लेकिन वो प्यार नहीं मिलता ना, वो जो अपनों की अपनाइत होती है, ये है मौत। समझ आ रही है? जब अल्लाह से मोहब्बत होगी तो मौत का सोच के आप झूम जाएंगे, वाह कितना मजा आएगा हम जाएंगे। आप में से किसी की बेटी अमेरिका रहती है और उसने आपका वीजा अप्लाई किया और लग गया और अब आप जाने वाली हैं, तो जरा सोचे आपको कैसा लगेगा? आप तो ये सोचेंगे एयरपोर्ट पे परियां नाच रही होंगी, क्या क्या ख्वाब होते हैं बंदे के, और डॉलरों का दरख्त होगा और उसमें से डॉलर गिरते होंगे। लेकिन जब वो थकन आती है, रास्ते की चीज़ें थोड़ी देर मुश्किल होती है लेकिन टल जाती है, तो मौत बुरी चीज़ नहीं है, कब्र खराब जगह नहीं है। माँ का पेट जिसमें बच्चे को अल्लाह ने रखा था ना, 9 माह 10 दिन या कुछ उसके कम हो बेश, वो भी एक कब्र ही थी, वही छोटी सी कब्र थी। अल्लाह ताला कहते हैं कुंतुम अमवातन फाहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम और सुम्मा इलैही, यानी हमारी जिंदगी के डिफरेंट स्टेप्स हैं। आप सब इस वक्त, मैं सेकंड फेज से गुजर रहे हैं। पहला हमारा कौन सा था, जब हम रूहें थी, ये जो नफ्स का लफ्ज है ना, कुल्लू नफ्स है, उसको सामने रख लीजिए, हम लोग माँ के पेट से भी पहले रूहों की शक्ल में थे। आदम अलैहिस्सलाम के सामने ही उनकी सारी औलाद की रूहें पैदा कर दी गई थी। जुनूद मुजन्नदा, लश्करों के लश्कर थे, रेत के जर्रों की तरह फैली। आप वादे अल्लाह पढ़िए सूरत अराफ में, अल्लाह ने पूरा तस्करा कर दिया कि आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त पे जब अल्लाह ने हाथ फेरा तो सारी रूहें रेत के जर्रों की तरह बिखर गईं। फिर हम सब से अल्लाह ने वादा लिया, अहद लिया, अलस्तु बिरब्बिकुम, आगे दुनिया में। अब दुनिया में जब हम अब बच्चे को आता देखते हैं ना, तो ये बिल्कुल वो हो रहा है जो असेंबलिंग होती है। आप डिफरेंट चीज़ें खरीदते हैं, जैसे फर्नीचर बाहर की दुनिया में ऐसे नहीं मिलता जैसे यहाँ आप लोग ट्रकों और बसों में लेकर आते हैं, वो आपको छोटे छोटे बॉक्सेस में चीज़ें देते हैं, घर आकर आप खुद जोड़ते हैं। असेंबल करना, ये बच्चे, ये इंसान असेंबल होकर अब दुनिया में आ रहे हैं। लेट्स सी, एक एग्जांपल देती हूँ आपको ताकि आपके जहन से पहले कब्र का कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो। जब आप एक बच्चे को माँ के पेट में तकरीबन 9 माह तक देखते हैं, आज अल्ट्रासाउंड से देख सकते हैं, day 1 का फीटस भी आज तो डिटेक्ट हो गया ना। अब वो बच्चा, अगर उसको जुबान दे दी जाए, होश हो, सुनाओ भाई क्या कर रहे हो, किधर हो, तो उसके लिए दुनिया का लफ्ज क्या है? वो छोटा सा एक बर्तन, माँ का यूट्रस, क्या क्या इधर, कुछ पानी, सॉल्यूशन, ब्लड, कुछ फ्लैश, ऐसी है ना। अगर माँ के पेट के बच्चे को कोई कहे कि पहाड़,
माउंटेन्स, के टू, माउंट एवरेस्ट, तो मानेगा? नहीं मानेगा। अब उसे कहते ओशन, समंदर, किनारा ही कोई नहीं, जिधर देखो पानी पानी, मानेगा? नहीं मानेगा। आप उसको कहते हैं नियाग्रा फॉल, कहेगा वो क्या होती है? नहीं आएगा उसके दिन में, उसकी दुनिया बस वो माँ का पेट है। अब वक्त पूरा हुआ, लेट्स सी, माँ के पेट में ट्विंस हैं और वो तकरीबन 9 माह से साथ ही थे। उनमें से एक बच्चे की डिलीवरी का वक्त आ गया, दूसरा भाई देख रहा है और थोड़ी देर में वो देखता है कि वो बच्चा मदर सैक से निकलकर बाहर चला गया। अब इस वक्त इस लम्हे अगर कोई इस बच्चे से पूछे कि तुम्हारे भाई के साथ क्या हुआ, व्हाट हैपेंड टू योर ब्रदर, योर सिस्टर, जो भी है, तो एक जुमला बोलेगा कि आज मेरा भाई फौत हो गया, ही इज एक्सपायर्ड, ही डाइज। क्यों? अब उसको नजर नहीं आ रहा, उसने अपनी आंखों से उसको इधर से जाते देखा है। आप कहते हैं नहीं बेवकूफ, ऐसे नहीं होता, ये तुम तो इतनी सी जगह में ना, तुम्हारा भाई तो बाहर आ गया इतनी बड़ी दुनिया में, माँ उसका एक मामू बन गया, एक चचा है, एक खाला है, फुफो है, माँ है, उसके तो बड़े रिश्ते बन गए, तो क्या वो माँ के पेट का बच्चा मानेगा इस बात को? नहीं मानेगा, अनलेस से कि वो खुद भी इस दुनिया में आए तो देख ले। तो ये एक छोटा सा ट्रेलर है, इट्स जस्ट लाइक अ ट्यूटोरियल। अब एक बड़ा घर बनाने से पहले मॉडल देखते हैं, फिर बुकिंग कराते हैं, इधर सड़क होगी, इधर हॉस्पिटल होगा, ये है वो है, इतना किनार, चलो भाई बुक करा लो। माँ के पेट से इस दुनिया की मिसाल बिल्कुल ऐसे ही है, अब आगे वाला समझिए, जैसे इस कब्र से जो आपको मुझे एक ढेरी की शक्ल में दिखती है, किसी की और किसी की दिखती भी नहीं, अगली दुनिया, हुम फीहा खालिदून, जो चीजें बच्चे को माँ के पेट में समझ नहीं आई थी वो मैं दुनिया में आकर समझ आ गई। हमने एक एक चीज को एब्जॉर्व कर लिया, फिर हम कहते हैं वो सच था, फिर हमारा दिल इधर लग गया, और जब इधर दिल लगता है तो यहां से वापसी दोबारा फिर एक कब्र में, एक कब्र से निकले इस बड़ी सी दुनिया में आए, 40, 50, 60 साल जितने अल्लाह ने दिए यूज किए, और यहां से वापसी में फिर एक कब्र। अब जब एक बच्चा माँ के पेट में था तो क्या उसको लगता था मैं तंग जगह पे हूँ, घुटन हो रही है, सांस निकालो मेरा भाई, ये अम्बिलिकल कॉर्ड क्या मुझे फंसाया हुआ है, उतारो इसको, बड़ा कूजी, माँ के पेट जैसी कब्र किसको अच्छी ना लगे। बच्चा माँ के पेट से जब बाहर आता है तो वो क्यों इनसिक्योर फील करता है, मदर लैब की तरह की शक्ल होती है फीटस की, यूं, इसीलिए डॉक्टर्स कहते हैं कि बच्चे को दूध पिलाते हुए माँ को उसको बिल्कुल अपनी गोद में लेके पिलाना चाहिए, वो सिक्योर फील करता है, तो आप कब्र से क्यों डरते हैं? जब आप माँ के पेट की कब्र में इतनी छोटी जगह पे नहीं डरे तो आप, ये बड़ी कब्र तो फिर भी 1-2 फुट की होती है, मेरा फुट से मुराद है कि 1-2 मीटर की होती है, फिर भी नहीं आप डरेंगे, डोंट वरी। गड़बड़ किधर होती है? गड़बड़ वहाँ होती है जहाँ सम, बोलिए, बच्चे के पेट में कुछ एबनॉर्मेलिटी हो, बच्चे का सांस घुट रहा है, एम्बिलिकल कॉर्ड उसके गले में घुस गई, शेप चेंज हो गई, कोई ना कोई गड़बड़ हुई ना, तो फिर माँ के लिए भी मुश्किल, बच्चे के लिए भी मुश्किल। और माँ के पेट से जो निकलते हुए जो डिलीवरी का पेन है ना, ये बाद में मौत का पेन है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत वन नाज़ियाती ग़र्क़ा वन नाशिताती नश्ता, बात एक ही है, उसके एंगल दो डिफरेंट है। एक बंदा इंजेक्शन लगाता है आपको फील ही नहीं होता, दूसरा लगाता है तो स्वेलिंग हो जाती है। जिंदगी जैसी होगी, आमाल जैसे होंगे, मौत वैसी होगी, जैसा जियोगे तुम वैसे ही मरोगे, और जैसा मरोगे वैसा ही कल उठाए जाओगे, हदीस का खुलासा बता दिया आपने। देखिए एक शख्स बहुत रोजे रखता है, नफिल भी, तो मोस्ट प्रोबेबली जब उसकी मौत का वक्त आएगा तो वो उस दिन रोजे से होगा। और एक औरत बड़ी कीमतें करती है, ताने देती है, चुगलियां करती है, गुस्से की तेज है, तो मोस्ट प्रोबेबली उसकी मौत के वक्त इनमें से कुछ एक ट्रेलर चल रहा होगा। तो मौत तो किसी भी लम्हे आ सकती है, तो जब वो किसी भी लम्हे आ सकती है तो फिर हमें क्या करना चाहिए? देखिए अगर आप मौत के वाक़े होने पर यकीन रख लें आज, तो अल्लाह का खौफ आ जाएगा, अल्लाह से मुलाकात की तैयारी शुरू हो जाएगी, गुनाहों से दूरी शुरू हो जाएगी,
और सबसे मजे की बात बताऊं कि नेकियों में लुत्फ आएगा, फिर आप ये नहीं कहेंगे लोग क्या कहते हैं, आई डोंट वॉन्ट टू डू दिस, मुझे फजर नहीं पढ़नी, आई डोंट वॉन्ट टू गो टू मस्जिद, नहीं मेरे से ये नहीं पहना जाता, ये जो हमारी मस्ती है ना, मस्तियाँ, ये सब खत्म हो जाएंगी। चलिए थोड़ा सा आगे चलते हैं। माँ के कंसीव करने से लेकर डिलीवरी के मराहिल को जहन में लाइए। सबको बता, अब तो बच्चों को भी पता, ये हमारे ही बेवकूफों का दौर होता था जी, वो परी आई तो दे गई, तो रात छत पटी तो दे गई, इतनी अकल ही कोई नहीं थी कि ये छत पट के ठीक कैसे होगी रात में, कितने झूठ सिखाते थे हम बच्चों को। अब तो बच्चों को पता होता है मामा के बैली में बेबी है, वो उसको मैसेज कर रहे होते हैं, कभी कुछ कर रहे होते हैं ना। आप वो कंसीव करने से लेकर डिलीवर करने के मराहल एक तरफ लिख लीजिएगा घर में, और दूसरी तरफ मौत और उसके बाद पेश आने वाले मराहल। मैं आपको स्टेप्स में बताती हूँ। मौत किसको कहते हैं, यानी जिसको लफ्ज मौत कहते हैं ना, वो क्या है? सबसे पहले इंसान पर निजा की कैफियत आ रही होती है, जिसमें इंसान अनकॉन्शियस हो जाता है, जुबान बंद हो जाती है। ही कैन फील इट बट ही इज नॉट अलाउड टू टेल अदर कि मेरे साथ क्या। किसी की निजा बहुत छोटी होती है, किसी की बड़ी होती है, किसी को सडन डेथ होती है, कुछ की कई कई दिनों तक रूह अटकी रहती है, यहाँ तक सूरत क़यामत बड़ी है। तैजा बलगतिल खुलकोम, ये खुलकोम होता है, ये गले की जगह, खरखरा नरखरा बोलते हैं शायद। अब हुआ क्या, जब आपके ऊपर निजा लगती है, आप का इस दुनिया से कनेक्शन बहुत वीक होने लग जाता है। जैसे कभी कभी आपको वाईफाई सिग्नल दिखता रहा होता है लेकिन कनेक्ट नहीं होता, नॉट कनेक्टिंग शोज, कभी वीक सिग्नल्स, डुबकियाँ, धड़कन डूबती है, कभी ऊपर होती कभी इधर होती कभी उधर होती, फिर रूह कब्ज हो जाती है, बिल्कुल डिस्कनेक्ट। फिर नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि रूह को उठाकर आसमानों की तरफ ले जाने की कोशिश होती है। अभी मैं आपको हदीस सुनाऊंगी तो ये सारे स्टेप आप टैली कर लेंगे। रूह को, हर एक ही रूह को, मोमिन की भी फाजिर की भी, बस दो करैक्टर रख ले उसके इर्द गिर्द सारे घूमते हैं, सबकी रूह को आसमान की तरफ ले जाया जाना चाहते हैं, क्योंकि रूह आई आसमान से है। जैसे हमारे यहाँ फौत कोई नॉर्वे में होता है तो उसका जनाजा पाकिस्तान में लेके आते हैं, सारी जिंदगी पेरिस में बैठे रहे तो जनाजा जो है वो लेके आके खारियाँ के किसी गाँव में दफनाना है, क्योंकि जी अपनों में दफनाएंगे, हजारों का खर्चा करके बीसियों टिकट लगा लगा के, सिर्फ इसलिए कि बिरादरी को दिखा दें या कुछ भी, वट एवर, हमें क्या। लेकिन रूह को आसमान पे ले जाने के बाद, यानी जो निकल जाती है जिस्म से, उसके लिए ये एक बात आती है। फिर तीसरा काम जो हर एक के साथ होना है, या तो उसका नाम नेकों में लिखा जाएगा या बदों में, दो के बाद तीसरा कोई नहीं है। और फिर नेक्स्ट क्या, रूह वापस बदन में लौटाई जाती है। ये कब होता है, ये कैसे होता है, ये हम हदीस में देख लेंगे। और फिर अगला स्टेप क्या होता है, मुनकर और नकीर आते हैं कब्र में, और फिर उनके जवाब के मुताबिक इंजाम है। क्या पता चला, लफ्ज कब्र हमें ये बता रहा है। मैं आपको यहाँ एक छोटा सा रिकमेंडेशन दूँ, यकीन करें कि आपकी रूह तक ऐसे सरशार हो जाएगी जैसे बेहतरीन मज़े की कॉफ़ी या चाय पीने वालों को मज़ा आता है। एक सूरत हमने की थी, सूरत तकासुर, हमारे इसी YouTube चैनल पे है जो मैंने शुरू में बता दिया ना, इसी पे हमने ये अभी रिसेंटली किया है, तकरीबन फ्यू मंथ्स अगो पेरिस से, सूरत तकासुर की इनडेप्थ तफसीर। उसमें वो आए थे ना, हत्ता जुर तुमुल मकाबिर, इस आयत को पढ़ लीजिए जाकर, इसकी तफसीर सुन लीजिए। तीन चार लफ्ज हैं वहाँ, मैंने आपको कब्र के मेरा हल छः मफहूम दिए कि कब्र को कब्र क्यों कहते हैं, क्योंकि लफ्ज कब्र हमारे लिए इतना अनहोना है, मेरा हल है कि वो मुल्क जो कभी गए नहीं, देखे नहीं, मीडिया से सुन सुना कर हम उनके लिए इतने कॉन्शियस हैं, लेकिन कब्र जहाँ किसी लम्हे भी जा सकते हैं, आज की रात भी मैं कब्र में जा सकती हूँ, आपको पता, इट्स रेडी, किसी को तैयारी करने की ज़रूरत नहीं है, जब मेरा वक्त आना है तो मेरी कब्र मेरा इंतज़ार कर रही होगी। और जब आप अपनी कब्र का सोचते हैं तो आपके जहन में ये ज़रूर बात आती है और आनी भी चाहिए कि मेरी कब्र कैसी होगी। अपने घरों की फिक्र होती,
बेटी का रिश्ता कर रहे हैं तो जाके देखते हैं कैसे घर है, किधर रखेंगे बच्ची को, कमरा कौन सा देंगे, है ना सवालात। तो कभी अपनी कब्र को भी हम सोचें, क्योंकि जब आप कब्र के लव से ही मानूस नहीं है तो आप बाकी काम कैसे करेंगे। लेकिन बहुत सारी चीज़ों में से वो जो मैंने वहाँ मानी थी, आप सुनेंगे तो आपको खुद अंदाज़ा होगा मैं यहाँ उस मूड में नहीं हूँ, और ज़रूरत भी नहीं है, जबकि एक चीज़ मौजूद है। लेकिन इतना बता दूं कि कब्र का मानी ही तोड़ने फोड़ने वाली होता है। टू कट, कब्र के लफ्ज को टू कट लिख लें बस। क्या काट देती है? बंदे का जोड़ जोड़ काट देती है, बंदे का दुनिया से रابطہ काट देती है, उसके अमाल को काट देती है। और ये जो आपका मेरा ख्याल है ना कि कब्र जमीन के ऊपर एक ढेरी का नाम है, जो मुमन हम कब्रिस्तान से गुजरते हुए देखते हैं, तो ये गलत है। ये कब्र की एक किस्म है, लेकिन जो डूब के मर गए फिर उनकी कब्र नहीं है, जो किसी एयर क्रैश में चले गए जल गए, क्या उनकी कब्र नहीं है? है। कब्र असूलन कहते उस जगह को, उस ठिकाने को है जहां बंदा मरने से लेकर क्यामत तक का वक्त गुजारता। ट्रांजिट लॉन्च, कुछ लोगों की मिट्टी में बनती है तो वो सामने दिखने लग जाते हैं, कुछ की नहीं बनती, किसी की दिखती नहीं, किसी की का लोग मजार भी बना लेते हैं। तो जो कब्र का लफ्ज़ है ना, ये हमारे लिए एक इबरत है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंसान को सोचने पे माइल करता है। बस दो लफ्ज़ लिख लें, दो जुमले लिख लीजिए कि कब्र गुनाहगार के लिए जाए अजाब है और मोमिन की आरामगाह है, मोमिन के लिए रेस्टिंग प्लेस है। रेस्ट इन पीस कहते हैं ना, गुरु ने लिखा होता है रेस्ट इन पीस। और फाजिर के लिए ये कब्र की जगह है। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि जब किसी की मैयत को दफनाया जाता है तो उसके पास काले रंग के नीली आँख वाले दो फरिश्ते आते हैं, इनमें से एक को मुनकर और दूसरे को नकीर कहते हैं। क्यों भला? लफ्ज़ क्या है? मुनकर मुफअल और नकीर फाइल, दोनों में एक लफ्ज़ कॉमन है, नून का अफराद, नकीरा अननोन अजनबी। आप लोग उर्दू में लफ्ज़ बोलते हैं इनकार, ये वही लफ्ज़ है। यानी मुनकर नकीर को मुनकर नकीर क्यों कहते हैं? कि उनकी शक्लें, उनके हाल हुलिये इतने अननोन अनयूजल होंगे कि बंदे ने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। स्ट्रेंजर्स, एकदम दो लंबे चौड़े ड्रैकोला किस्म के इंसान अंदर आने लग जाए तो हम सब घबरा दें। तो फरमाए बड़ी ही खौफनाक शक्लों के होंगे, या जो बड़ी अजनबी शक्लों के होंगे। और फिर वो दोनों पूछते हैं कि तू इस शख्स के बारे में क्या कहता था? तुम वो जो मैयत है, वो कहता है वही कहता था जो खुद कहते थे कि वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल है, और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल है। यानी वो गवाही दे देता है अपने कलमे की, और उसके बाद कहते हैं हमें मालूम थी ये बात। और उसकी कब्र को फिर कुशादा किया जाता है, 70 गज खुली कर दी जाती है, और फिर उसमें रोशनी कर दी जाती है। फिर उसको कहा जाता है कि नम का नौ मतिल उरूस, सो जाओ जैसे दुल्हन सोती है। उस वक्त फिर वो मरने वाला नेक बंदा, जिसको कब्र में ही जन्नत की खिड़की खोल के दिखाई जाती है, वो कहता है मुझे मेरे घर वालों के पास वापस भेजो। वो नई दुल्हन अली मिसाल याद रखे, कहते हैं मुझे मेरे घर वालों के पास भेजो, मैं उनको जाके बताऊं कि तुमने मेरे लिए यहाँ क्या खूबसूरत चीज़ें जमा की हुई हैं। बच्चियों को शौक होता है ना, अपनी ससुराल की चीज़ें दिखाती हैं, बताती हैं, ये मिला, ये मेरा कमरा ऐसा है, ये है। मोमिन के लिए मौत बिल्कुल ऐसी, आप क्यों घबरा रहे थे? कोई घबराने की बात नहीं है, अपने अमाल से डर लगना चाहिए, लेकिन अल्लाह ताला से रहमत और अच्छी उम्मीद के लिए आप मजीद काम करेंगे और अच्छा करेंगे। वो कहते नहीं, तुम्हें वापस हम नहीं भेजेंगे, अब तुम सो जाओ जैसे दुल्हन सोती है, और उसको सिर्फ वही जगाता है जो उसको बहुत महबूब होता है, यहाँ तक कि फिर अल्लाह उसको उसकी ख्वाबगाह से उठाएगा। और फिर वो इंतज़ार करता है मरने वाला कि जल्दी क्यामत आए और मैं उधर जाऊँ। इसके बरक्स जो मुनाफिक है तो वो कहता है जो लोग कहते थे मैं तो वही कहता था। फरिश्ते पूछेंगे मन रबू का, कहते लादरी आई डोंट नो, आई डोंट नो, मैं तो वही कहता था जो लोग कहते थे। ये वो वर्बल कलमा पढ़ने वाले, 125,000 दफा पढ़ के रखा हुआ रादारी का, एक दफा नहीं सोचा
कि लफ्ज़ इलाह का क्या मानी और अल्लाह का क्या मानी। बस मोहम्मद रसूलुल्लाह है कोई पता नहीं, और इस तरह का मामला उसके साथ होता है कि फिर उसको ज़मीन दबोचती है, जैसे वो स्क्रैम्बल नहीं करते आप, फिर उसकी पसलियाँ इधर उधर हो जाती हैं, यानी तंग हो जाती है कब्र। व मनार अदान ज़िक्र फ़ाइन्ना लहू मईशतन दनका, सूरह तौहा में आता है कि जिसने हमारी नसीहत से मुँह फेरा हम उसकी ज़िंदगी उस पर तंग कर देंगे। डिप्रेशन, एंगजाइटी, स्ट्रेस, घुटन, घबराहट, दिल उड़ता बंदे का, ये दुनिया में भी, ये कब्र में भी होगा और आगे जाके भी होगा। और फिर वो इसी अज़ाब में मुबतला रहता है, यहाँ तक कि अल्लाह उसे उसकी ख्वाबगाह से उठाएगा। ये तिर्मिज़ी की रिवायत का खुलासा था 1071। तो दुनिया में हम अपना हिसाब खुद ले लें ताकि मुनकर नकीर के सवालात मुश्किल ना लगें। कोई काम करना होता है ना तो उसकी रिहर्सल कर ली जाती है, जब रिहर्सल कर लेता ना इंसान तो वो काम उस वक्त फिर आसान हो जाता है। आप और मैं कभी कभी मरने की रिहर्सल कर लें, कभी तस्वुर में लाए अपनी डमी कब्र बनाए। हमारे असलाफ के बारे में इस बुक में वो भी एक पूरा टॉपिक है, असलाफ का कब्र के बारे में जो रवैया था, अपने घरों के पीछे जैसे आंगन होता था पहले दौर में कोई सहन, तो उसमें घड़े खोद लेते थे और रात का कुछ वक्त उधर जाकर गुजारते थे, तैयारी कर रहे थे कि जब मुझे यहाँ आना पड़े तो मुझे अजनबियत ना हो। तो हासिबु कबलन तो हासिबु, अपना हिसाब करो इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब किया जाए। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु कभी कब्रिस्तान के पास से गुज़रते तो ठहर जाते, इतना रोते कि दाढ़ी आंसुओं से तर हो जाती। किसी ने कहा कि आपके सामने जन्नत का जिक्र आता है आप नहीं रोते, जहन्नुम का जिक्र आता है आप नहीं रोते, कब्र के बारे में आप क्यों इतना रोते हैं? तो उन्होंने कहा कि मैंने नबी सल्लम से ये बात सुनी है कि आखरत की मंजिलों में से कब्र पहली मंजिल है, और अगर किसी ने कब्र के अजाब से निजात पाई तो इसके बाद के मराहल आसान हो जाएंगे, और जिसे अजाब कब्र से निजात ना मिल सकी तो इसके अगले मराहल सख्त होंगे, उसकी मंजिलें अगली सख्त होंगी। फिर कहने लगे कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि घबराहट और सख्ती के एतबार से कब्र की तरह किसी और मंजर को मैंने नहीं देखा। ये तिर्मिज़ी की रिवायत है 2308 नंबर की। और ये भी बात इस बुक में आप पढ़ेंगे बाद में कि कब्र एक बार ज़रूर बंदे को दबाती है, चाहे बंदा नेक हो या बद। और इस पर फिर आप वाक़ा सुनिएगा हज़रत साद बिन माज की वफ़ात का, जिनको ग़ज़वा खंदक में तीर लगा था लेकिन ग़ज़वा बनू क़ुरैज़ा के बाद उनकी जान निकली थी। बड़ा ईमान अफरोज़ वाक़ा उनकी वफ़ात का। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बेशक कब्र जन्नत के बाग़ों में से एक बाग या जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा है। ये तिर्मिज़ी की रिवायत है 2460। और वो जर्नी ऑफ सोल जो मैंने आपको बताया वो तो इतनी खूबसूरत हदीस है कि जिसको आप अगर एक गो में सुन लें, मैं आपको हदीस भी बता दूंगी, लेकिन सिर्फ स्टोरिकल अगर बताने की वजह से कि आपको वो चीज़ आसान लगे, तो उसके लिए आप देखिए कि रूह सबकी निकलती है, मोमिन की रूह आराम से निकलती है। जैसे आपने मिसाल दी कि खुशबू की शीशी यानी परफ्यूम बॉटल खुली छूट जाए, क्या होगा? का खुशबू उड़ जाएगी, पीछे क्या रह जाएगी? बॉटल। का मोमिन की रूह खुशियां मनाती हुई जिस्म से उड़ती है, या ये तो हन नफ्सुल मुतमईना इरजीला रब्बी की रादियत मर्दिया फदखुली फी वादी वदखुली जन्नती। सूरत वाक़या पढ़ते होंगे, फरोहम व रईहान, खुशबुओं के बके, फ्लावर्स के वो फूलों के गुलदस्ते दे दे के फरिश्ते मोमिन की रूह निकालते हैं, वेलकम वेलकम मरहबा कम ऑन, हम तुम्हारा इंतज़ार करते हैं। सीधी सी बात है, जिस मेहमान की खुशी होती है दिल नहीं करता ज़मीन पे बिछा दें, हाथों पाँव क्या कहते हैं रास्तों में पलके बिछा दें, और जिसको देखने को दिल ना करे, ये आप हैं क्या? ये है मौत, ये है कब्र, ये है आपका जर्नी अफसोस। जब एक बंदा दुनिया से जाने के करीब होता है, नेक शख्स के पास बड़ी खूबसूरत शक्लों वाले फरिश्ते आके बैठ जाते हैं। हदीस में आता है कि सूरज की रोशनी की तरह उनके चेहरे चमकते हैं, फिर वो खुशबूदार कफन लाते हैं जन्नत से। हज़रत अबू बकर सिद्दीक की जब वफात का वक्त करीब आया था तो उन्होंने अपने बेटों से कहा था कि मुझे पुरानी चादरों में कफन देना,
नई चादरें जिंदों के काम आएंगी। और फिर जेरे लब मुस्कुराते और कहते हैं, वैसे भी तो ये थोड़ी देर में उतर ही जानी है। यदि मोमिन की आप चाहे उसको टाट में कफन दे दें, फटा पुराना दे दें, उतर जाना है। और इसके बरक्स आप जमजम में डबो डबो के कफन दें, जमजम का कफन क्या करना है, नबी के जिस्म से लगा हुआ कुर्ता पहनाया गया था अब्दुल्ला बिन उबई को, वाकया आपने सुना होगा, तो फायदा हुआ। आप कलमा लिखी हुई चादरों में कफन दे दें तो दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं, अल्लाह के रब होने के तकाजे नहीं पता, शुरूते ला इलाहा ही नहीं पता, तो वो आप 1,25,00,000 दफा कलमा लिख दें, कोई फायदा नहीं होना। गोल गोल के पिला दें उसको कलमे के पानी पिए हुए, कुछ फायदा नहीं होगा। असल बात यह है कि इस दुनिया में अपने लिए कुछ कीजिए। और जब फिर उस मोमिन की रूह को खुशबूदार कफन में लपेटा जाता है तो कहा जाता है, जाओ इसको आसमान पे लेके जाओ, मदरलैंड। फिर वो जब जाते हैं ना तो पहला दरवाजा आसमानों का नॉक होता है। सूरत अलराफ में आयत है, जिन लोगों ने कुफर की और तकजीब की, ला तुफत्तहु लहुम अबवाब अस्समा, उनके लिए आसमानों के दरवाजे नहीं खुलते। तो उसकी बहुत सारी तफसीरों में से एक साथ ये भी है कि जब उसकी रूह को आसमान पे ले जाया जाना चाहते हैं तो दरवाजे नहीं खुलते, लेकिन मोमिन के लिए खुल जाते हैं। बड़ी मोहब्बत से पहले आसमान से लेकर 7वें आसमान के फरिश्ते उसके साथ साथ जाते हैं वेलकम करते हुए, और बिल आखिर वो 7वें आसमान पे अल्लाह सुबहान तआला के सामने रूह पेश की जाती है, और वो रूह अल्लाह को देखते हुए सजदे में चली जाती है। ये कौन सी रूह जाएगी जिसको दुनिया में सजदों का शौक था, फिर अल्लाह जब तक चाहेंगे वो सजदे में रहेगी, फिर अल्लाह ताला उसको उठवाएंगे और कहेंगे, जाओ मैंने इसके लिए जो तैयार किया इसको दिखा के तो लाओ। फला तालम नफ्सु मा खुफिया लहु मिन कुर्रति आयुन, कोई नफ्स नहीं जानता उसकी आंखों की ठंडक के लिए अल्लाह ने क्या तैयार किया। फिर उसको जन्नत का एक टूर कराया जाता है, जैसे बुकिंग ऑफिसर्स जो होते हैं ना, वो कहते हैं जाएं जरा इनको साइट का विजिट करवा के आए। फिर वहां वो पुराने अपने फौतशुदा जो रिश्तेदार थे उनको भी मिलता है, फुलां भी है, फुलां भी है, अच्छा अब्बा भी हैं, अम्मा भी हैं, खाला भी हैं, और कोई एक नहीं दिखता। कहते वो किधर है, कहते ये तो इधर नहीं आया। फिर अफसोस करते हैं कि अफसोस वो तो सिर्फ जीन के घड़ों में गिर गया होगा। ये सारा कुछ करने कराने के बाद उस रूह को दोबारा अल्लाह के सामने पेश किया जाता है, और फिर वो वहां से हुक्म मिलता है कि जाओ अब इसकी रूह को इसके जिस्म में डालो, क्योंकि अभी इसका कब्र का हिसाब किताब बाकी है। हदीस में आता है वो सारे फरिश्ते वापस आते आते उस रूह को दुनिया में जब लाते हैं, इतनी देर में मोमिन का कफन दफन हो चुका होता है, उसका जनाजा तैयार है, वो सारे फरिश्ते उसके जनाजे में शामिल होते हैं। और बड़ी मोहब्बत से जब उसको जमीन में कफन में से निकाल कर दफन कर दिया जाता है, यानी जैसे भी जो मस्तून तरीका है, तो वो रूह फिर उसके जिस्म में डाली जाती है। अब इस पे जो जिसका दिल करता है वो लिखता है, बोलता है। आज फितना इनकारे हदीस अजाबे कब्र कुछ नहीं, मंतक दलीलें और जितना मीडिया आम हो गया, हर एक को बोलने की इजाज़त मिल गई, उतनी बातें। मैं आपको इस पे एक बात कहूंगी, युमिनूना बिलगैब, गैब का मामला है, अल्लाह ने पहले बता दिया, आखरत कब्र हशर गैब है, जब जाएंगे तो देख लेंगे। हमारा काम है कि स्टिक टू कुरान और सुन्ना, कैसे होता है ये, कैसे मुमकिन है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मुर्दा अपने ऊपर से गुजरने वालों के कदमों की छाप सुनता है। अब आपके कैसे कब्र में कैसे बैठेगा, फिर सांस नहीं घुटेगा, फिर ऑक्सीजन आएगी, भाई आपको क्या मसला है, आप माँ के पेट में इतने महीने रहकर निकले थे तो क्या हुआ था कुछ, बस खत्म। मोमिन की कब्र जन्नत का एक टुकड़ा है, उसकी जन्नत की खिड़की खुलती है। 3 सवाल, मन रब्बू का, मर रसूलू का, परमा दीनू का। इसको अरबिक में असूले सलासा कहते हैं, असूल तो वही उर्दू के असूल रूल्स, सलासा कहते हैं 3 को, 3 फंडामेंटल्स ऑफ इस्लाम। इस पे मैंने लाहौर से आज से कोई 5-6 साल पहले एक बुक पढ़ाई थी, यही कब्र के 3 सवाल कह लें उसका नाम, लेकिन उसका नाम इस्लाम के यही 3 बुनियादी चीजें थी। पूरा दीन इन 3 सवालों के गिर्द घूमता है हमारा, आज यही नहीं पता। हम लोगों की छोटी छोटी गुनाहों और खराबियों को डिस्कस कर रहे होते हैं, असल में पीछे उनका अकीदा खराब होता है, ताल्लुक बिल्ला कमजोर होता है।
लेकिन बहरहाल मोमिन के लिए कब्र बड़ी प्यारी चीज़ है, उसको अल्लाह ताला मुख्तलिफ इज़्ज़ात देते हैं और फिर वो इंतज़ार करता है क़यामत का, क्योंकि वो जो ऊपर जन्नत देखा है ना वो अब उधर जाना चाहता है। कहा जाता है नहीं, अल्लाह का वादा है कि वो क़यामत के बाद देखनी है, और इस तरह मोमिन कब्र में मुतमईन कर दिया जाता है। उसकी कब्र में एक खूबसूरत इंसान दाखिल होता है, कहता है अल्लाह ने मुझे तुम्हारी तन्हाई बांटने के लिए भेजा। कहते तुम हो कौन? कहते दुनिया में भी मैं तुम्हारे साथ ही था। कौन? तुम्हारे नेक अमाल। इसके बरक्स अब तस्वीर का दूसरा रुख भी थोड़ा सा ले रहे दो चार जुमलों में। ये सब कुछ भी होता है किसके साथ? फाजिर, काफिर, फाजिर, मुनाफिक, जो जिस दर्जे का उसके साथ उतने दर्जे का होगा। लेकिन उसकी रूह बड़ी मुश्किल से निकलती है। उसके पास जो फरिश्ते भेजे जाते हैं वो बड़े करीक शक्लों वाले होते हैं, खौफनाक। उसकी रूह जिस्म से चिपक चिपक जाती, कभी च्युइंगम बालों में चिपक जाए और निकालने की सूरत में मेरा ले जड़ भी खींच जाती है। ये है बद नाजी आती गर्का, छुपती है उसकी रूह जिस्म में, क्योंकि उसको पता है कि अब मेरा कैसा काम बड़ा बुरा होना है। खींच के निकाली जाती है। मलकुल मौत अपने हेल्पर्स की मदद से पूरे जिस्म से उसके एक एक, आपको तो एक एक बाल की रूह खींचती है। कभी वैक्स कराया हो तो जान निकल जाती है, जब एक पट्टी निकले तो वो उतने बालों की रूह निकलती है, और जब पूरे जिस्म के एक एक पोर की रूह निकलेगी। आपने फरमाया कि कांटों वाली शाख के ऊपर एक गीला दुपट्टा डाल दिया जाए और उसको खींचा जाए तो क्या होगा? कतार तार हो जाएगा। कैसे फाजिर की रूह निकलती है, और अल्लाह चाहे तो मोमिन की रूह को भी तकलीफ से निकाल ले या फाजिर को भी बगैर तकलीफ के निकाल ले, ये एक्सेप्शन भी मौजूद है। हमें तो अपनी फिक्र करनी है। फिर फाजिर की रूह जिस्म से निकल के उसको बद्दुआ देती है कि जैसे तूने मेरे साथ बुरा किया, अल्लाह करे तुम्हारे साथ भी बुरा हो। और बिलाखिर फिर उसकी रूह जब निकलती है, बदबू फैल जाती है, जहन्नुम का टाट, जूठ और बदबूदार कफन, उसमें लपेट के उसको जब ऊपर ले जाना चाहते हैं, पहले ही आसमान से रिजेक्ट, नो ला तुफत्तहु लहुम अबवाब अस्समावात, नहीं खोले जाएंगे दरवाजे। और फिर बिलाखिर उसकी रूह को ऊपर से पटखा जाता है, और फिर उसके साथ भी कब्र के वो तीन सवाल हैं, और तीनों का जवाब कोई नहीं आता। लादरी ला, दो जवाब देगा वो, लादरी, आई डोंट नो, आई डोंट नो। लफ्ज़ अल्लाह उसकी ज़ुबान पे नहीं आएगा, क्योंकि अल्लाह का हक नहीं दिया, रसूल का नाम नहीं आएगा, इस्लाम का लफ्ज़ ही आता था वो भी नहीं आएगा। और दूसरा वो क्या कहेगा? काश मैं पढ़ता लिखता। और उसकी कब्र में आग लगा दी जाती है। ये हर एक से मुख्तलिफ होगा। आप इंशाल्लाह इस बुक को पढ़ेंगे तो आपको काफ़ी कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। और बिल आखिर फिर उसकी कब्र में एक बड़ी करी शक्ल का फरिश्ता आता है, कहता है मैं तेरे साथ रहूँगा। वो कहेगा मैं तो पहले इतना परेशान हूँ, तुम और आ गए हो मुझे तंग करने। फिर वो कहता है कि मैं तुम्हारे बुरे अमल हूँ, दुनिया में भी तुम्हारे कंधों पे था, यहाँ भी तुम्हारे साथ हूँ। फिर उसको कहा जाता है अब तू क़यामत का इंतज़ार कर, तेरे साथ वो वहाँ अब असल काम वहाँ होगा। और वो कहता है काश कभी क़यामत ना आए। अल्लाह अकबर, यहाँ भी बात नहीं पूरी होती, इससे भी बहुत सख्त है। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें ज़िंदगी में हक अदा करने की तौफीक दे। करें क्या, चल पता भी लग गया कि ये सारे ऑपरेशन के मराहल हैं, लेकिन करें क्या? नंबर एक, इस ज़िंदगी को गनीमत जाने। इख्तनिम खमसन कबला खम्स, पांच चीज़ों को पांच चीज़ों से पहले गनीमत जानिए, जिसमें एक अलहयात कबला ममातिका, इस ज़िंदगी को अपनी मौत से पहले। हमारे किधर गए प्यारे? खड़े खड़े लोग जा रहे हैं, जवान बच्चे जा रहे हैं। दो माह की लड़की शादीशुदा बेवा हो गई, कोई पूछ के जाता है, कोई बता के जाएगा? दूसरी बात करें कि दुनिया की ज़िंदगी को अल्लाह की मर्ज़ी से गुजारें। मेरी आपकी मर्ज़ी ज़्यादा दिन नहीं चलनी, अगर हमारी मर्ज़ी चलती तो हम में से कोई मरता ही ना। इस पे भी सीरीज़ में एक लेक्चर है, मेरी मर्ज़ी कल्चर, माई चॉइस, इट्स माई लाइफ स्टाइल। आज ये भी बड़ा स्लोगन है, गुजरात में हुआ था ये लेक्चर 2-3 वीक पहले, इसी पे आपको मिलेगा, उससे भी इंशाल्लाह फ़ायदा उठाइए। तीसरी बात, सदका जारिया का बीज बोल लीजिए। आज आप इस घर में आए, आप सबकी नीयत बहुत अच्छी माशाल्लाह, कोशिश बड़ी अच्छी। कोई ऐसे भी आ गया होगा, चलो बाजी ने बुलाया है, फलाने ने बुलाया है, उसने बुलाया, लेकिन दिल में किसी के ईमान का बीज अगर आज डल गया,
ये इस घर वालों के लिए सदका जारिया बन गया। आपकी हर नेकी इनके अकाउंट में पहले जाएगी, आपके पे बाद में आएगी, और आपकी कमी नहीं होगी। कितने मौके हमारे पास नेकियों के, कितनी नेमतें हमारे पास अल्लाह के रस्तों में, और हम सिर्फ दुनिया में खो के ख़त्म हो गए। आप बच्चे को 1,000 का नोट दें और बड़े को दें, देखिए कैसे खर्च करते हैं। हम अपनी ज़िंदगी को 1,000 के नोट से भी कम की वैल्यू पे खर्च कर रहे हैं इस वक्त। सोचते ही कम है कि ये ख़त्म होने वाला है। इसी तरह नेक अमाल करने में जल्दी कीजिए। कब्र को जन्नत का बाग बनाना है, इसके लिए आज कोशिश करें। कब्र के अजाब से बचने वाले आमाल बहुत सारे हैं, और अगर हम इसमें से एक सूरत को आज पढ़ने की समझने की नियत कर लें, सूरत मुल्क। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अबू हुरैरा की रिवायत है, अबू दाऊद 1400 रिवायत का नंबर है, कि कुरान की एक सूरत जो 30 आयतों वाली है, इसे पढ़ने वाले की वो सिफारिश करेगी यहाँ तक उसकी मग़फ़रत हो जाएगी, और वो तबारक अल्लज़ी बियदिही अल-मुल्क। सिर्फ सूरह मुल्क की ही तफसीर सुन लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह नेट पे बहुत कुछ पढ़ा है और बहुत सारे लोगों का है, जिसका मर्जी सुनिए, जिसकी बात दिल में लग जाए। इसी तरह अज़ाबे कब्र से बचने के लिए दुआएं याद करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं, मैं चंद दुआएं आपके साथ पढ़ती हूँ, क्योंकि मैं चाह रही थी कि इतना ही काफ़ी है, क्योंकि इस मौजू को आप मोर एलेबोरेटेड बाद में खुद सुन सकते हैं। इस वक्त हम चंद दुआएं मांगते हैं जो सारी कब्र के अजाब से भी मुतल्लिक हैं और कुछ और सात चीज़ें भी हैं। दोहराते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल कुफ्री वल फ़क्री व अज़ाबिल कब्री। ऐ अल्लाह, मैं तेरी पनाह चाहती हूँ कुफर से, यानी कि मैं कभी कुफर करूँ, फ़क्र से यानी गरीबी आए, और अज़ाब कब्र से। अगली दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल कब्री व मिन अज़ाबिन नार व मिन फितनतिल महया वल ममात व मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल। ये बुखारी की रिवायत है 1377। इसका तर्जमा क्या है कि अल्लाह, मैं कब्र के अजाब से तेरी पनाह चाहती हूँ, और दोजख के अजाब से, और जिंदगी और मौत की आजमाइशों से, और काने दज्जाल की बला से तेरी पनाह चाहती हूँ। इस तरह की दुआएं अपना मामूल बनाइए। और एक छोटी सी चीज़ जिस पे इंशाल्लाह अपनी बात को पूरा कर दूंगी, वो क्या है कि इस ज़िंदगी को एटलीस्ट एक बार कुरान समझने का ज़रिया बना लें। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समील अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला खैरी खल्क़िही व असहाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमुर राहिमीन। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحانك اللهم